जय श्री राम दोस्तों मेरे चैनल रामबाण नुस्खे में आपका स्वागत है। आजकल के दौर में एक बीमारी जो है बहुत ही तेज़ी से फैल रही है और वो है सर्दी जुकाम। यह लगभग सबको हो जा रहा है आजकल, इसलिए आप अपने स्वास्थ्य पर थोड़ा ध्यान दें, क्योंकि यही सर्दी जुकाम आगे चलकर कोरोना का रूप धर ले रहा है और जानलेवा साबित हो जा रहा है। तो मैं आज सर्दी जुकाम को कैसे ख़त्म करें इसी पर आज ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। क्योंकि जिसको लंबे समय से सर्दी जुकाम होता है वो जब छींकता है या खांसता है तो उसकी छाती में बहुत ही तेज़ जलन होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है और बहुत ही दर्द का सामना करना पड़ता है। इसलिए ये जो सिरप है एक जो कि वैद्यनाथ की है, वैद्यनाथ का हर्बल सिरप है जिसका नाम है कासामृत। चूँकि इस सिरप का प्रयोग मैंने खुद किया था जब मुझे सर्दी जुकाम हुआ था और काफ़ी जल्दी मैं ठीक भी हो गया था। अब आइए देखते हैं कि इसमें आखिर क्या क्या घटक मिले हुए हैं। तो इसमें है चोटी, कटेरी, एडुफा, तुलसी, मुलैठी, इन सबको मिलाकर दोस्तों ये सिरप बनाया गया है। अब बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो इसके फ़ायदे हैं, पहला, पुरानी व कठिन खांसी, हांफनी और दमा से राहत दिलाए। दूसरा, खराश युक्त सूखी खांसी में जमे कफ को गला कर निकाले। तीसरा, श्वास प्रणाली संस्थान के दोष दूर कर रोगी को आराम पहुंचाए। और ये तो इसके फ़ायदे हो गए। अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसका प्राइस है 87 रुपये, लेकिन मेडिकल स्टोर पर 85 रुपये में ये मिल जाएगा। ये लगभग सभी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध है। और यदि आपको बहुत ही दिनों से खांसी की प्रॉब्लम है, सर्दी जुकाम का प्रॉब्लम है, आपका कफ जो है जम गया है और खांसने पर छींकने पर बहुत ही तेज़ी से छाती में जलन होती है, आप बहुत ही परेशान हैं इससे, तो आप इस सिरप को मंगा सकते हैं। क्योंकि इसका यूज मैंने भी खुद किया है और आपको भी इसकी यूज करने को सलाह देता हूँ। अब इसके देखते हैं इसके डोज, इसको कैसे खाना है। तो मैं तो सुबह शाम 2-2 ढक्कन लेता था, खाना खाने के 2 घंटे बाद लेता था इसको। क्योंकि इसमें अब लगभग 1 ढक्कन सिरप बचा होगा। क्योंकि कोरोना जो है वो सर्दी जुकाम से ही फैल रहा है, तो आप इसको नज़रअंदाज न करें। जिस तरह भी ठीक हो जाए आपका सर्दी जुकाम, आप वो इलाज करें, क्योंकि यही कोरोना का रूप ले रहा है और जानलेवा साबित हो जा रहा है। तो आप इसको सिरप को कहीं भी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। ये लगभग सभी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध है। तो मैं आपके स्वास्थ्य की कामना करता हूँ और आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।